अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं? अच्छा तो जनाब, ये आज गाड़ी की मुक्कियाँ बन रही हैं। गाड़ी आज तंग कर रही थी काफ़ी, तो उसको मैं रिपेयर करवाने आया था। ये हमारे भाई हैं। जनाब आपका नाम क्या है? मोहम्मद यासीन। मोहम्मद यासीन भाई हैं। और सर कैसे खैरियत से हैं? सर ये डेंटर है, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं। हमारे कराची के हैं बेसिकली, लेकिन आजकल लाहौर में तशरीफ़ फरमाया। बहुत ज़बरदस्त काम करते हैं गाड़ियों का। इंशाल्लाह करीब जब प्रोजेक्ट शुरू करेंगे खैबर का, तो इन्हीं भाई के पास हमने तशरीफ़ लानी है। खुशकिस्मती हमारी, हमारे भाइयों में मिल गए। तो आज ये थोड़ा सा वर्क काम दिखाता हूँ मैं आपको। ये कर रहे हैं हमारे भाई मुकी का। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा तो गाइस देखें, जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि कितना हिस्सा हिस्सा गला हुआ है ये। तो करवाएंगे इंशाल्लाह, पूरी पूरी गाड़ी भी चेंज करवाएंगे इसकी, लेकिन फ़िलहाल अभी यही चल रहा है काम। ये हमारे टेंडर भाई ने पीस बनाया है ये, जो कि यहाँ ऐसे लगेगा। परफेक्ट काम। बाकी ये बना रहे हैं, चल रहा काम। देखो क्या बनता है। उम्मीद अच्छे की रखनी चाहिए।